मॉर्निंग का टाइम है। आज नेक्स्ट डे का मॉर्निंग का टाइम है ये, और मैं यहाँ पर कर रही हूँ काम। तो देखिए यहाँ पर किसने मिट्टी निकाली। 1 साल से हम परेशान हैं, वो पता नहीं क्या है यहाँ पर। ये हमारा वो मोरी वाला एरिया है, वो है, भगवान जाने क्या है। देखो मिट्टी निकाली है, और है ना बहुत साल से परेशान है ये चीज़। अब ये देखते हैं, अभी हटाएंगे हम लोग पत्थर से। क्या है, झाड़ू लगा के मैं पे यहाँ पर कर दिया है। रात को इतने तेज तेज खट खट की आवाज़ आती थी, मैं डर जाती थी। आज है ना उसने मिट्टी निकाल दी। मतलब पिछली गर्मी से हो रहा है ये हमारे साथ। अब देखते क्या है, अभी हटाएंगे, जो भी होगा निकल जाएगा। मॉर्निंग में बन रहा हमारा नाश्ता ढोकले का। तो मैंने इंस्टेंट वाला ढोकले को फटाफट तैयार करा है, और ये देखिए इसमें रख दिया है मैंने भगोनी में, और ऊपर से ढक दिया ये पतीला। और यहाँ पर हो रही है खाने की तैयारी। तो भरते का भटा मैंने भूंज लिया है। 2 भटे थे तो मैंने 1 भूंज लिया, पर्याप्त है हम लोगों के लिए। आज बनेगी मैं दाल बाटी। तो चलिए फ्रेंड करते हैं दाल बाटी की तैयारी। तो बने रहिए ब्लॉग में। और मुझे बहुत डर लगता है, मैं इसको रात को इतनी तेज आवाज़ करता है, इतनी तेज तेज आवाज़ जाती हूँ। अभी देखते क्या है, बहुत डर लग रहा है। और ये रखी है उसके लिए लकड़ी हमने लाकर, उसको अभी हटाएंगे, गाड़ी यहाँ से हटाएंगे, फिर देखते हैं। क्योंकि हुआ होता तो वो अभी तक निकल जाता, इतना टाइम तक नहीं रुकता। पिछले साल की बात है कि मतलब पिछले साल से हम लोग परेशान हैं इससे। बहुत तेज तेज आवाज़ आती थी, मैंने उस पर पत्थर रख दिए थे डर के मारे। तो चलिए बने रहिए ब्लॉग में। देख लीजिए कड़ी पत्ता कैसा हो गया अभी। ये इसका लगाऊंगी मैं तड़का, ढोकले में तड़का लगाऊंगी। और पुदीना देखिए कितना बढ़िया हो रहा है, इसकी बनाएंगे हम बिरयानी। और धनिया भी मस्त हो रहा है। घर में सब लगा के रखा है मैंने थोड़ा थोड़ा, क्या रहता सही रहता है। ये पत्ते अब ख़राब हो गए, देखते हैं इसके बाद कैसे आते हैं। हस्बैंड अभी सो रहे हैं, देख लीजिए। ये देखिए भरते के लिए मैंने टमाटर को बॉईल कर लिया, थोड़ा सा ये मुलायम हो जाएंगे, 1 नंबर भरता बनेंगे। दाल उबल चुकी है और बन रहा है मेरा भरता। मटर मैंने इतनी सारी छील ली है, तो मटर भी हम लोग डालते तो मटर से अच्छा टेस्ट आता है। अभी तो बढ़िया है, ठंडी में बड़ा अच्छा लगता है खाना, बढ़िया है। इसको भी पका लेती हूँ अच्छी बात। यम्मी यम्मी ढोकला बनकर तैयार है। अब इसको काट देंगे ऐसे। और मैंने इसमें पानी डाला है बनाकर, देखिए तड़का लगाया है। लीजिए चटनी के साथ ढोकला। तो आ जाइए फ्रेंड, आप लोग भी खा लीजिए। आज है सैटरडे, तो हमने आज बनाया ढोकला, कल बनाएंगे हम पोहा। तो ऐसे ही जब रहते तभी मैं नाश्ता बना पाती हूँ, नहीं तो नहीं बना पाती हूँ। और सुबह के 10 बजने वाला है अभी, और आज बहुत ठंडी है। कश्मीर में बर्फ़ गिरती है ना, तब बहुत ठंड पड़ती है भैया। और हस्बैंड अभी नहीं उठे हैं, बताइए 10:30 होने वाले, पापा उठे नहीं बाबा। कि फ्रेंड ये है हमारा बाटी का आटा तैयार कर रही हूँ। इसमें मैंने सूजी डाली, थोड़ी सी हल्दी डाली है, सोडा डाला, अजवाइन डाली और नमक डाला है। तो चलिए फ्रेंड बने रहिए। इतनी सब सामग्री इसमें डालना पड़ती है, तब 1 नंबर बाटी बनती है। खस्ता कर करके सुबह से उठी जब से है ना, कितना काम कर लिया मैंने। और देखो ये पापा जी आवाज देख रहा, कह रहे थे मैं सुबह जल्दी उठ के मेहंदी लगा लूंगा, पता। अब तू कह रहा मम्मी जल्दी तैयार होके जाओ, जल्दी तैयार होके जाओ। ये देखो ऐसे बैठा, सुबह से कपड़े निकाल के ठंड में बैठा है। इतनी भरता बन गया, मेरी दाल बन गई है। अब बाटी बनाइए, तो देखिए दिखाती हूँ मैं आपको। ये देख लीजिए बाटी छोटी छोटी बनाई मैंने, छोटी छोटी बाटी बनाई, छोटी छोटी 1 नंबर। और देखिए ये दाल बन चुकी है, और यहाँ पे बन गया यमी यमी भरता। हाथ से नहीं उठाने की हो रही है, हाथ से नहीं, इससे हटाओ। वो गेट तो खोलो जरा, मुझे लाएगा।
हाथ से मत करो, खतरनाक वाली चीज है कुछ। इतनी मिट्टी निकाली, पूरी भर दी। कुछ मत करो, दूर रहो। अपू तू देखना, देख कैसे घसा के रखी मिट्टी। दूर रहो, हाथ माथ मत डालना। वो खोल दो, थोड़ा गेट खोलना, मुझे लाएगा, अंधेरा है ना। दिख रहा है यार, दूसरा काम कर। हाथ मत डालो, हाथ मत डालो। ये है ना, इससे डालो, बांस से। मैं पानी डाल रही हूँ।